ये अपना शेरू, तो चूहे की जुगाड़ करा है खुद के लिए भाई। हम तो नहीं खाते चूहा, मतलब हम शाकाहारी हैं। ये शेरू खाता है और शेरू खुद के लिए जुगाड़ में करवा है। देखो कहाँ तक गड्ढा खोद लिया, बिल्कुल कूद रहा है। पीछे देखो, पीछे ये लोग देख रहे हैं, पीछे तो देखो, ये भी देख रहे हैं क्या कर रहा है भाई। उधर देखो, मुर्गी है, मुर्गी मुर्गी है। मुर्गी नहीं, ये मुर्गी नहीं है।